हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मिस्टर कश्यप। फ्रेंड्स, तो आज मैं आ चुका हूँ नए वीडियो के साथ। फ्रेंड्स, आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ बूटाडिल सिरप। कंटेन है बूटामरेट सिट्रेट 7.5 ईच 5 ml सिरप। बूटाडिल सिरप मार्केट बाय मिडले फार्मास्यूटिकल। बूटाडिल सिरप जो है फर्स्ट टाइम इंडिया लॉन्च हुआ है। ये ड्रग अभी तक किसी भी कंपनी के पास नहीं है। मिडले ने पहली बार इंडिया में लॉन्च किया है। The fastest acting antitussive है, absorb rapidly, completely thus ensure to fast of action within 5 to 10 minutes। बूटामरेट जो है 5 से 10 मिनट में पेशेंट को रिलीफ दिखना स्टार्ट हो जाता है। यहाँ की डेक्स्ट्रोमेथार्फिन लेने में 15 से 30 मिनट्स लगते हैं। रिड्यूस द सेवरिटी ऑफ प्रेगनेंसी कफिंग बाउट्स। बूटामरेट सिट्रेट में 97% तक रिड्यूस सेवरिटी करता है प्रेगनेंसी कफिंग बाउट्स, और डेक्स्ट्रोमेथार्फिन में ओनली 87%। लोअर द एयरवे रेजिस्टेंस, easier breathing, better tolerate non-habit performing unlike codeine। बूटाड्रिल सिरप में आपको सेडेशन के चांसेस एक भी नहीं है। जैसे कि कोडीन में बहुत ज़्यादा सेडेशन के चांस होते हैं, तो बूटाड्रिल सिरप में सेडेशन के चांस एक भी नहीं है। और इसके एडवांटेज ये हैं, सुटेबल फॉर ऑल एज ग्रुप फॉर 3 years एवर, एंड ऑल्सो शुगर फ्री एंड स्ट्रॉबेरी डिलीशियस फ्लेवर। जैसे कि देखा जा रहा है कि डेक्स्ट्रोमेथार्फिन जो है वो 10 साल से किसी भी छोटे बच्चे को हम नहीं दे सकते हैं, और बूटाडिल सिरप 3 साल से ऊपर किसी भी बच्चे में ये ड्रग सेफ है। बूटाडिल सिरप किन किन कंडीशन में देना है आपको? ड्राई कफ, एक्यूट कफ फिटनेस, कफ रिलीफ बिफोर एंड आफ्टर सर्जिकल इंटरवेंशन एंड ब्रोंकोस्कोपी। बूटाडिल सिरप के डोजेज है चिल्ड्रन 3 to 6 year 5 ml 3 times, चिल्ड्रन 6 to 12 years 10 ml 3 times, और 12 ईयर से एंड एवप हैं तो 15 ml TDS पर डे। बूटाडिल सिरप की जो प्राइस है 127 रुपये कॉस्ट करता है पर 100 ml सिरप। थैंक यू गाइस फॉर लिस्टिंग मी। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब दिस चैनल।